Okay, Assalamualaikum everyone. So Comics College is live on Facebook and good evening. This is Sana Rashid from Comics College and today we are here with a session that is how to prepare for BIK exams. And I have with me my subject experts. Their guidance and their tips will definitely going to benefit you all. This session is basically arranged for science intermediate students. And we know that board exams are near. Every exam has a trick and you just need to master that trick. You just need to know how to prepare for board exam. You just need to know how to plan for your board exams. So this session is definitely going to help you all. First of all, I would like to introduce my subject experts. I have with me today Assistant Professor Sir Nematullah. Sir Nematullah is Head of Mathematics Department, one of our senior faculty member. He has been associated with comics for the last 18 years. So, Assalamu alaikum, sir, and welcome to the session. Welcome to the session. Thank you. I have with me Assistant Professor Rehan Daniel. Sir Rehan Daniel is teaching chemistry for the last 15 years. Assalamu alaikum, sir. Wa alaikum assalam. Good evening. Good evening. Thank you so much for coming. Then we have from biology department, Ms. Sana Numan. Ms. Sana Numan is teaching botany and zoology for the last 10 years. Thank you so much, Ms. Sana, for coming. Thank you. Wa alaikum assalam. And from physics department, we have Sir Wajahat Afzal. Sir Wajahat Afzal is associated with comics for the last 6 years and he has 10 years of teaching experience of physics to intermediate level. How are you, sir? I'm fine. How are you? I'm good. So let's begin this session. We know that COVID ke baad se situation is a little different. Stress level is different. And this year paper pattern has been changed. Paper duration has been changed. Stress level different hai. So I want to ask Sir Nemat ke paper pattern, like ab students have to appear for 2 hour paper. 3 hour paper has been reduced to 2 hour paper. 2 hour paper has been reduced to 1.5 hour. So ye jo paper pattern change hua hai aur iske accordingly students ko prepare karna hai. Like they have to prepare for 50% MCQs based paper now. So what do you think? सबसे पहले तो मैं आपसे ये चाहूंगी कि थोड़ा सा पेपर पैटर्न को ब्रीफली आप सब डिस्कस करें कि हर सब्जेक्ट वाइज पेपर पैटर्न की डिस्ट्रीब्यूशन कैसी है. लाइक 50% एमसीक्यूज तो हैं लेकिन सब्जेक्ट वाइज थोड़ा बहुत डिफरेंस है. तो मैं सर नेमत से कहूंगी कि थोड़ा ब्रीफली जो है वो आप स्टार्ट करें. ओवर टू यू सर नेमत. ओके ओके थैंक यू मिस सना. पेपर पैटर्न अकॉर्डिंग टू द रिड्यूस्ड और कंडेंस्ड सिलेबस दिस टाइम इट इज एब्सोल्युटली डिफरेंट. The paper will be of 200 time duration, and it will be 50 marks MCQs. So I just start explaining what are the number of questions from different chapters. So MCQs part will be of 50 marks, and chapter wise just I need to explain that from chapter one actually the proportional number of MCQs will be asked from different chapters. So in all there are nine chapters. So from each chapter proportionate number of MCQs will be asked. It will be difficult to say that how many questions from different chapter will be asked, but proportionate numbers. If the size of the chapter is lengthy, then definitely the number of questions will be more. If the size of the chapter is small, then so first the BIK pattern. So the first section will be MCQs part. This will be of 50 marks, and then it will be short answer questions, and the third part will be detailed questions. So in short questions, actually there are three subsections. Subsection one will comprise of chapter from chapter two, chapter three, and chapter nine. Chapter two is analytical geometry. And chapter 3 is also general analytical geometry, that is general equation of a straight line. Mm-hmm. And chapter 9 is the vector algebra. So there will be two questions from chapter number 2
and there will be one question from chapter number 3, that is general equation, and there will be one question from vector algebra. This is about the subsection 1 of short questions. Actually, short question will contain 3 subsections. So in the first subsection, it will be 3 chapters, chapter 2, chapter 3 and chapter 9, and the number of questions I have explained. Now subsection 2. Subsection 2 will comprise of chapter number 7 and chapter number 8. Chapter number 7 is the circle and chapter number 8 is the conic section. From chapter number 7, so in fact there are 3 exercises, but it has been reduced and it will be only exercise 7.1. So it has been made very simple, 7.1. And there will be 2 questions from the same exercise. This time there will be no question from 7.2 or 7.3. So it has been made very easy. And similarly now chapter number 8, which is the conic section. So in conic section, actually there are 4 exercises. The first is about parabola, then ellipse, and then hyperbola, and chapter exercise 8.4 is the combined of all 3, that is parabola, ellipse and hyperbola. But according to the condensed syllabus, only exercise 8.4 has been included. So this is also very, but only exercise 8.4 has been included, but it will be difficult to understand. It will be difficult to attempt question from exercise 8.4 unless or until you understand the basics of 8.1, 8.2 and 8.3, that is parabola, ellipse and hyperbola. So this student should keep in mind. So at least you should have the basic concept of parabola, ellipse and hyperbola, then you will be able to attempt 8.4. If you are not going in detail about parabola, ellipse and hyperbola, then at least the basics you should know, right? And now the subsection 3. Subsection 3 is the pre-calculus, that is chapter number 1. So in chapter number 1, there are 7 exercises. But out of the 7 exercises, the 5 exercises have been dropped. That is, there will be no question from exercise 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5. Only questions will be there from exercise 1.6 and 1.7. Again, it is very simple. So 1.6, 1.7, one question will be from exercise 1.6 and 1.7. And then chapter number 4. Actually, chapter number 4 is the differentiability, derivatives. So there are 2 types of derivative by the first principle. One question will be about the derivative by the first principle. And then finding the derivative, finding dy by dx from exercise 4.2, 4.3 and 4.4. 4.3 is about the implicit function and 4.4 is about the parametric function. And 4.2 is about the composite functions. So from each exercises, there will be one question. Each part, in fact, each part will be each one question from each part, each exercises, right? And then it means in all there will be 4 questions in this section. And out of 4 questions for all 3 subsections, you have to attempt only 2. Previously it was required to be attempted 3 questions. This time only you have to attempt 2 questions from each subsection. That is, in all you have to attempt 6 questions, right? Now the subsection, now the detailed question, that is subsections, not subsection, detailed question, which you call as lengthy questions. So that will be question number 5, and that is about the integration. Previously, the integration was compulsory, but now in the condensed syllabus, actually it is not compulsory. So question number 5 is entirely about the integration. So there will be 4 parts from integration, and it will be from exercise 6.1 till 6.5. There will be 4 parts from these exercises, right? So and out of 4 parts, you have to attempt just 2 questions. Previously, you were required to attempt 4 questions. So now this time, you will be attempting only 2. And then the question number 6. Question number 6 will be again from chapter number 3 and chapter Sir, number 8. Sir, Nimit? Chapter number 3. Yes. Sorry, yes. I'm interrupting you, yes, sir. Actually, paper pattern ko thoda sa hum brief rakhe, to wo zyada acha hoga taki hum sare subjects ko cover kar le, theek hai? Okay. Okay. So, Sir Rehan Daniel, just a second.
Okay. Just 1 minute more. 1 minute more. Okay. Okay. Just okay. One minute. So this will be from chapter number 3 and chapter number 8, and the last question will be again from integration and chapter number 5. Right. Now, Mr. Daniel. All right. Yes, thank you. Thank you, sir Nemat. It was a brief detail for the students. First of all, a good evening to all of you, those who have just joined us, and to those who are just about to join. First of all, the main purpose or the main agenda why we all are sitting here is to give you a brief information at the very 11th hour, like we have only 1 month left for the board exams. And this year, finally, we are having a board exam after pandemic. So what will be the plan? So before starting the plan, I think it is very, very important to discuss what will be the reduced labors. I'll just give you the overview. Uski jo detailing hai, wo hum next phase mein discuss karenge, hopefully, right? Let's talk about first year and second year, okay? Second year chemistry is chemistry 2, right? And this year, we'll be having a 2-hour paper, and the total marks for this 2-hour paper will be 85, and the 15 marks will be given for practicals that will be conducted by your college as per plans of the BIK. Now, in section in 85 marks paper, there are 3 sections. 43 marks ke liye we have section A. This is basically MCQs based section. Or a section mein students, we have very limited time as compared to other subjects. If you talk about maths, if you talk about physics, if you talk about biology, I think chemistry students are getting very less time to solve 43 MCQs just in 30 minutes. I think इसमें students को अपनी जो preparations हैं वो बड़ी up to the mark रखनी है, ठीक है? और it's mean के in 1 minute you can you have a time to solve 2 MCQs. So इसके लिए please अपनी तैयारी पूरी रखें. उसके बताते हैं आगे next session में क्या हम लोग करना होगा. Then in section B we have short question answers for second year students. यहाँ पर आप लोगों को organic और inorganic के दो portions मिलेंगे, जिसमें से आप लोगों को 5 questions attempt करने होंगे. Secondly, in section C, and that is a detailed question and answer. इसमें just एक question आप लोगों को attempt करना होगा, and that will be of 17 mark. ठीक है? But especially for second year student, जिसमें से एक part आप लोगों को organic का और एक part inorganic का solve करना होगा. Now moving toward the first year, just take 2 to 3 minutes, miss, further. Further, let's talk about the first year. We have a same plan for first year students as well. We have a section A which contains 43 MCQs, and we have 30 minutes to solve those 43 MCQs. ठीक है? Quite unjust for the chemistry students. That's what I can say. Similarly, for section B, हमारे पास numericals ज़्यादा आएंगे for first year students. ठीक है? You have a very strong grip on MCQ, sorry, numericals. और इसके बाद अगर आपके numericals का background बहुत strong है, then you can go to the detailed question and answers. Or detailed question and answers may derivation theory and such kind of a question are normally asked. So this is a brief information about the paper pattern. And as far as if you still don't know from what is the condensed labels, it's abhi aap log mein se kuch student abhi jaage hain, to unke liye main yahi kahunga ki go to the BI ke website, wahan par ye dono condensed labels jo hain pade hue hain, aap wahan se download kare, aap logo ko pata chal jayega. Theek hai? Now I think moving toward the next, Miss Sana Noman will give you a brief information about the biology subject. Miss Sana. Okay, first of all, assalamu alaikum students, and a very good evening to all of you. Achha, before I discuss about the condensed syllabus, as Sirhan Daniel has already told you, that it is already available on the PIK website. You can go and have your concern, jo bhi condensed syllabus hai, first year, second year, botany and zoology. ठीक है, but obviously I have to discuss 4 different subjects, first year botany, then second year botany, then first year zoology, and then second year zoology. So I'll just have a like brief discussion of the paper with the combination of botany and zoology plus, and then first year second year zoology. ठीक है,
up first of all second year zoology and first year zoology, if we talk about these two paper patterns, so the paper is divided basically into three portions. First of all is the MCQs, and then short question answers, and then long question answers. Previously we have 8 or 9 marks MCQs, and total number of MCQs were 16 and the 18 in first year and second year respectively. But now this time, after the new paper pattern, we have collectively a 1 mark MCQ of total 22 and 20 marks respectively in second year and the first year. ठीक है, सो दिस इज द बेसिक डिफरेंस. पहले हमारे पास 0.5 मार्क्स का एमसीक्यू होता था, नाउ वी हैव अ 1 मार्क एमसीक्यू. सो दिस इंशाल्लाह ताला दिस वुड बेनिफिट स्टूडेंट्स. ठीक है, क्योंकि अगर वो एक एमसीक्यू सही करते हैं देन दे विल ऑल गेट अ होल 1 मार्क फॉर ईच क्वेश्चन. ठीक है, और प्रीवियसली उनको ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ता था, नंबर ऑफ एमसीक्यूज ऑलमोस्ट सिमिलर थे. ठीक है, और उनके पास 0.5 मार्क्स होते थे, लेकिन अब उनको जो है वो 1 मार्क के लिए ही अटेम्प्ट करना है. तो दिस इज लाइक गुड थिंग फॉर दिस ईयर स्टूडेंट्स. देन कम टू द रीजनिंग क्वेश्चंस, शॉर्ट क्वेश्चन एंड आंसर्स. शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आर डिवाइडेड इनटू टू सब पार्ट्स. द फर्स्ट पार्ट इज द रीजनिंग क्वेश्चन एंड द सेकेंड पार्ट इज द स्ट्रेट शॉर्ट क्वेश्चन एंड आंसर. रीजनिंग क्वेश्चन में हमारे पास वी हैव ऑलरेडी प्रोवाइडेड number of multiple questions, reasoning questions according to the chapters in the regular classes, in the physical classes, and in the form of the handouts as well. ठीक है, and but obviously to solve a reasoning question they must need some background knowledge, some background information. They can easily do it. ठीक है, और उसके लिए एक tip यही है कि जो आपकी book के exercise में जो reasoning questions given होते हैं, please do solve them. ठीक है, एट एनी कॉस्ट, जितना भी हो सके आप उन एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को जरूर जरूर फोकस करें. बिकॉज दिस ईयर सबको ही पता है पैंडेमिक की वजह से आई डोंट थिंक सो के स्टूडेंट्स आर नॉट गोइंग टू बी मच स्ट्रेस्ड अबाउट द डिफिकल्ट क्वेश्चन पेपर. ठीक है, तो दिस इज माई ओन परसेप्शन अकॉर्डिंग टू माई एक्सपीरियंस कि इस दफा पेपर थोड़ा सा जो है वो ईजी गोइंग आएगा. बहुत बेसिक चीजें आने वाली हैं, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आएंगे एज कम्पेयर टू द प्रीवियस ईयर. मिस तना, वन थिंग आई वांट टू ऐड, व्हाट डू यू थिंक, कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सिर्फ मॉडल पेपर पे ही रिलाय कर किए हुए. नो नो, दिस इज नॉट लाइक बॉटनी जूलॉजी के लिए सिर्फ मॉडल पेपर पे रिलाय ना करें. ठीक है, मैंने क्या बात कही है, मैंने यही बात कही कि जितनी ज्यादा आप मॉडल पेपर, तो जाहिर सी बात है हम कह सकते हैं कि 30% क्वेश्चंस मे बी टेकन फ्रॉम द मॉडल पेपर. 30-35% हम कह सकते हैं कि अलॉन्ग विद द एमसीक्यूज एंड शॉर्ट क्वेश्चन एंड लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स में से ऑलमोस्ट 2 or 3 क्वेश्चंस जो है वो हो सकता है पिक कर लिए जाए. लेकिन वी कैन नॉट से दैट मॉडल पेपर इज लाइक गोइंग टू बी देयर रेगुलर क्वेश्चन पेपर इन द फाइनल एग्जामिनेशन. ऐसा नहीं है. ठीक है, मेरा कहने का मकसद ये है कि जाहिर सी बात है आजकल के बच्चे दे आर मोर लाइक रिलाय ऑन नोट्स. ठीक है, ऑन नोट्स ऑफ डिफरेंट प्रोफेसर्स एंड ऑल. अच्छी बात है, पढ़ना चाहिए. ठीक है, लेकिन डोंट फॉरगेट योर बुक्स. ठीक है, बुक्स को जरूर अपने साथ लेके चलें. उनके पीछे जो मैं बाकी सब्जेक्ट्स की बात नहीं कर रही, आई एम होली सोली टॉकिंग अबाउट माई सब्जेक्ट. इन द बायोलॉजी the questions which are given at the back of the exercise, the MCQs, the reasoning questions, the short questions, you all must have to like solve them and learn them. ठीक है, this is like the first step for the preparation of the BIK botany and zoology exam for the first year and second year both. ठीक है, उसके बाद हमारा second portion आता है state short question, जिसमें हमारे multiple number of short notes are there. ठीक है, अब हमारे पास आते हैं हम सेक्शन सी के ऊपर. सेक्शन सी में इन फर्स्ट ईयर एंड सेकेंड ईयर जूलॉजी देयर इज अ बिट चेंज फॉर द स्टूडेंट. हम ये कह सकते हैं कि बीआईके ने जो है वो क्या किया, स्टूडेंट्स को डॉज किया है कि प्रीवियसली दे हैव टू अटेम्प्ट ओनली 1 क्वेश्चन फॉर 7 मार्क्स. नाउ द सिमिलर क्वेश्चन, द सिमिलर अमाउंट ऑफ लाइक कंटेंट इज रिक्वायर्ड फॉर 5 मार्क्स in the section A. yani ke the question number 3 is divided into two parts like A and B. theek hai, previously they just have to give one question,
आप उनके पास सिमिलर मार्क्स के लिए टू क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें, तो इट इज लाइक अ बिग बर्डन फॉर देम. पहले वो एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं, दे'ल गेट होल 7 मार्क्स. अब उनको हो सकता है ऐसा हो कि ए पार्ट आता हो उस क्वेश्चन का और बी ना आता हो, ठीक है, तो लाइक दिस विल बी अ लिटिल बिट ट्रिकी फॉर देम टू सॉल्व जूलॉजी एग्जाम, ठीक है, टू सॉल्व द जूलॉजी पेपर. अब सिमिलरली हम बॉटनी के ऊपर बात कर लेते हैं, ऑब्वियसली पेपर पैटर्न दोनों का सेम है, इसलिए स्पेसिफिकली मैं उनको जो है वो अलग अलग करके नहीं बताऊंगी, मैं कंबाइन बता रही हूँ, ठीक है. फॉर एमसीक्यूज है सिमिलर 20 मार्क्स के लिए, देन दे हैव अटेम्प्ट क्वेश्चन नंबर 2 व्हिच इज डिवाइडेड इनटू क्वेश्चन नंबर 2 ए पार्ट एंड क्वेश्चन नंबर 2 बी पार्ट. क्वेश्चन नंबर 2 ए पार्ट इज लाइक वेरी सिंपल, ठीक है, उसमें दे हैव टू अटेम्प्ट 10 क्वेश्चंस. अब उनको 5 सवाल करने हैं एंड दे हैव टू राइट ओनली 1 लाइन फॉर द आंसर, दो डिटेल्स कुछ भी नहीं, लाइक वो सिंपली आपसे पूछ लेंगे व्हाट आर द इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स ऑफ न्यूक्लियस, ठीक है. तो अब आपने सिर्फ जस्ट इनलिस्ट करने हैं दोज स्ट्रक्चर्स व्हिच आर रिलेटेड टू द न्यूक्लियस, ठीक है. अब ये 1 लाइन का ही आंसर बनता है. इस तरीके के इनको दे हैव टू अटेम्प्ट 5 क्वेश्चंस, देन क्वेश्चन नंबर बी के अंदर 2 बी के अंदर दे हैव टू अटेम्प्ट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, एंड देन स्ट्रेट क्वेश्चन नंबर सेक्शन सी के अंदर लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स में दे हैव टू अटेम्प्ट ओनली 1 क्वेश्चन, ठीक है. दैट ट्रिकी पार्ट ए एंड बी वॉज देयर इन द जूलॉजी ओनली, बॉटनी में स्ट्रेट देयर इज ओनली 1 क्वेश्चन दे हैव टू अटेम्प्ट फॉर द 8 मार्क्स. ओके, थैंक यू सो मच. आई होप दैट पेपर पैटर्न इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, एंड इफ देयर इज एनी क्वेरी और क्वेश्चन रिगार्डिंग यू कैन राइट इन द कमेंट बॉक्स सो वी कैन. मेरा इज आस्किंग फॉर टिप्स. आई थिंक हमें ब्रीफली चलना पड़ेगा ताकि हम टिप्स की तरफ आएं फौरन. तो मैं रिक्वेस्ट करूंगी सर वजाहत से कि ब्रीफली जो है वो पेपर पैटर्न को डिस्कस करके हम टिप्स की तरफ आएं. ओवर टू यू सर वजाहत. ओके, थैंक यू मिस सना. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, एंड आई होप यू ऑल आर वेल. सो इन फिजिक्स सब्जेक्ट फर्स्ट एंड सेकंड ईयर आई डिस्कस, सो फिजिक्स पेपर इज डिवाइडेड टू 3 सेक्शन एज सिमिलर टू द केमिस्ट्री. तो सेक्शन ए जो हमारे पास यहाँ पर होता है उसमें एमसीक्यूज, जिसको हम जिसमें 42 मार्क्स का आपके पास जो है 43 मार्क्स के 43 एमसीक्यूज आपके पास होते हैं, जिसमें आपको रिक्वायर्ड विद 40 मिनट्स. तो 40 मिनट्स आपके पास होते हैं इन एमसीक्यूज को सॉल्व करने. सो वी कैन से दैट ऑलमोस्ट यू हैव ओनली 55 सेकेंड्स और ऑलमोस्ट 1 मिनट यू हैव फॉर एमसीक्यूज, एंड ऑलमोस्ट यू हैव गॉट 10 चैप्टर इन द फर्स्ट ईयर एंड 10 चैप्टर इन द सेकेंड ईयर. सो almost if we divide the category or divide the amount of question numbers or MCQs number, तो almost हर chapter से तकरीबन 4 to 5 MCQs आपके पास यहाँ पर होते हैं, जिन जो course आपके पास chapters हैं उनसे ज़्यादा भी हो सकते हैं. Now in the section B, we also call it the short question answer and CRQs. So here in CRQs, you are provided with the 9 questions, out of which you have correct them 5 questions. So in this CRQs, you are provided with the 5 numericals and 4 small short theory. तो यहाँ पे अगर आप 5 numerical अगर आप easily कर लें time से, तो आपका ये section भी easily और fastly हो जाएगा. And now I'm coming towards the section C. Section C is a detailed or descriptive question answer, or we also call it ERQs. So in that section, you are provided with 2 questions, and out of which you have to attempt 1 question, but each section has 3 parts. As Ms. Sana said that board ne ye kahan pe aapke liye thoda sa ek problem creating kar di hai ki ab aapko teeno parts agar aate honge to question aap attempt kar sakte hain, otherwise you are unable to attempt that questions or that parts. Okay Ms. Sana. Okay, to main sir Sayyed Nematullah ki taraf aaungi. Sir, 50% MCQs based paper hai mathematics ke liye bhi, तो आप क्या सजेस्ट करते हैं कि एमसीक्यूज की प्रिपरेशन जो है वो कहाँ से की जाए, क्योंकि अब मार्क्स जो है वो टोटली डिपेंड कर रहे हैं एमसीक्यूज के ऊपर. सो व्हाट डू यू सजेस्ट सर? कैन यू हेयर मी? जी सर, आप मैं सुन नहीं सका. नहीं, आई कांट. सर मैं कह रही हूँ कि 50% जो है वो एमसीक्यूज पेपर होगा अब, लाइक अगर हम किसी भी सब्जेक्ट की बात करें, इधर इट्स मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री और फिजिक्स, तो 50% एमसीक्यूज पेपर के लिए प्रिपरेशन एमसीक्यूज की कहां से की जाए, कैसे की जाए, तो उसके लिए कुछ जो है वो स्टूडेंट्स को बताइए. इस बार तो ऐसा है कि 50% इज बेस्ड ऑन एमसीक्यूज,
So if the student is not very sharp, very good in MCQs, it means and for doing the correct MCQs, the student should have a very clear concept about the topics. Agar ke topics mein, apne chapters mein concept uske clear nahi hai, it will be very difficult to attempt MCQs questions. So let me begin from mathematics. In mathematics mein kya hoga? Say it will not be 50 marks question, 50 MCQs. It will be just 25 MCQs, and each MCQ will be of 2 marks. It will be of 50 marks, but each MCQ will be of 2 marks. But doing MCQs in mathematics is not that, it is not definition type. Actually, for each MCQ, the students have to do work. So if you are trying to make flute, then definitely it's going to be wrong. So if you are so much sharp that you can do mental calculation and you can do it correctly, then it's okay. But generally it doesn't happen. So you have to work it out. So first work it out, then attempt the MCQs. So there will be 25 MCQs, and each MCQ will be of 20 marks. So uske liye aap bahut achhi tarah thoroughly preparation kare, samjhe topics ko. Not only in mathematics, for all subjects. If you have not understood the topic, not understood the chapter thoroughly, then you will not be able to attempt the questions. Particularly for mathematics, try to comprehend the topic, try to comprehend the chapter, aur usko work out karke dekhein ki kya iska correct answer kya possible hai. Mathematics mein to is baar aisa hi hona hai. क्योंकि हर एमसीक्यू जो मॉडल पेपर में दिया है, ईच एमसीक्यू रिक्वायर्स वर्किंग. अनलेस अनटिल यू आर वर्किंग, यू विल नॉट बी एबल टू अटेम्प्ट इट करेक्टली. तो ये एमसीक्यूज के लिए. अच्छा, और दूसरी बात में टिप्स, शुड बी स्टार्ट अबाउट द टिप्स लेटर ऑन, आई थिंक लेटर ऑन जी. हाँ, अच्छा, एज फार एज टिप्स फॉर अटेम्प्टिंग द पेपर इज कंसर्न, सो पहले सबसे पहले मैं मैथमेटिक्स में बताता हूँ कि आपके पास एमसीक्यूज किस तरह से करना है. एक मिस्टेक से बहुत बच्चे करते हैं कि दे डोंट राइट द कोड नंबर. यस, सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू राइट द कोड नंबर. इट्स नॉट ओनली मैथमेटिक्स. व्हाट्स द क्राइटेरिया ऑफ बोर्ड कि अगर कोड नंबर ना हो तो कितने मार्क्स डिडक्ट होते हैं, थोड़ा सा उसके बारे में बताएं. मार्क्स को डिडक्ट नहीं होते, एक्चुअली इट डिपेंड्स अपॉन द एग्जामिनर. If the examiner is good, then he can just check the answers from which code this answer sheet belongs. But if the examiner is very strict, then he or she can slash out the paper. Both things happen. Okay. Sometimes the examiner is very much compassionate, and he or she considers it and just tries to match it with the paper that from which code it does these answers belong. लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता. तो स्टूडेंट्स को इस बात का भी ख्याल करना है कि कोड बहुत ही इंपॉर्टेंट समझे. और दूसरी चीज ये कि उनको आपके पास ऑप्शन, एट टाइम्स ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स होते हैं आंसर्स को ऑप्शन को लिखते हैं ए बी सी डी की फॉर्म में लिख देते हैं. डिस्पाइट इट इज नॉट मेंशन इन द क्वेश्चन, द ऑप्शन आर नॉट इन द फॉर्म ऑफ ए बी सी डी, बट दे आर इन द हैबिट ऑफ राइटिंग ए बी सी डी. दे सिंपली राइट इट, लास्ट ऑप्शन के लिए उन्होंने डी लिख दिया, उससे पहले वाले के लिए सी लिख दिया, और इस तरह से बी लिख दिया. तो ये नहीं होना चाहिए. So you have to write the correct option. You have to write the exact answer from the given options. ये भी एक mistakes होती है. और बाद वक्त ऐसा भी करते हैं students कि order of the question को वो deviate कर जाते हैं. यानी पहले तो उन्होंने 10 और 12 कर लिए, और उसके बाद जो नहीं आ रहा उन्होंने 15 कर दिए, और फिर बाद में दूसरे कर दिए. तो इससे भी बच्चों को नुकसान बहुत होता है. So the students also have to avoid this. कि द ऑर्डर ऑफ द क्वेश्चन शुड बी करेक्ट. ये बिल्कुल एक ही ऑर्डर में सारे ऑर्डर. मैं ये एमसीक्यूज की बात करूँ, स्पेशली फॉर एमसीक्यूज. एमसीक्यूज में तो बिल्कुल ही ऐसा नहीं करें, बिल्कुल उसके सारे ऑर्डर्स को एक साथ मेंटेन करें. अच्छा, उसके बाद ऐसा होता है कि मैं मैथमेटिक्स के लिए खासतौर पर, दूसरे सब्जेक्ट में करते हैं कि समटाइम्स स्टूडेंट्स आर नॉट स्टक अप इन एनी एमसीक्यूज. तो उसके लिए मैं व्हाट आई वुड एडवाइस दैट दे शुड राइट विद द पेंसिल द एग्जैक्ट क्वेश्चन विद करेक्ट विद ऑल द आंसर्स. Though it will be an intellectual dishonesty, but it's just my advice कि वो questions को पूरी तरह लिख लें with all options, and when they are able to think the correct answer, then they will mark it down. But they will write it with the pen. Though it is an intellectual dishonesty, आपको 20 मिनट या 30 मिनट, 30 मिनट के अंदर आपको question paper वापस कर देते हैं. लेकिन ये भी एक trick है कि आप अपने किसी options का answer उस पर नहीं आ रहा है सही से, तो आप इसको इस तरह से कर सकते हैं. लेकिन ये है तो थोड़ा सा intellectual dishonesty. ये तो आपको, लेकिन अगर नहीं आ रहा तो आप ये कर लीजिए, कोई ऐसा आज नहीं है. लेकिन किसी से दूसरे से हेल्प करने के बजाय आप खुद इसको करेंगे. अच्छा, ये तो बात हो गई एमसीक्यूज के बारे में, कि एमसीक्यूज में इन सारी चीज़ों का ख्याल करना. अब आपके पास क्वेश्चंस जो हैं, जो चैप्टर वाइज करने, सो सारे चैप्टर्स आसानी है. मैथमेटिक्स में जैसे मैं बता रहा हूँ, सारे चैप्टर्स एक जैसे नहीं होते. कुछ चैप्टर्स बड़े लेंथी हैं, कुछ चैप्टर्स बड़े ट्रिकी हैं,
जहाँ तक मैं बात करें, फॉर एग्जांपल मैं मैथमेटिक्स में बात करता हूँ, सेकेंड ईयर की बात करता हूँ, जैसे फ्रॉम इन सब सेक्शन वन यू हैव चैप्टर टू, चैप्टर थ्री एंड चैप्टर नाइन, बट चैप्टर थ्री इज अ बिट ट्रिकी, सो एंड यू हैव टू अटेम्प्ट जस्ट टू क्वेश्चन, सो यू कैन अवॉइड इट, क्योंकि सिक्योरिंग मार्क्स इज अ डिफरेंट थिंग एंड हैविंग अ थॉरो नॉलेज इन द सब्जेक्ट इज अ डिफरेंट थिंग. Sometimes students get very good marks, but students don't have the correct thorough knowledge of the, about the subject. ये भी होता है. तो आपको marks लेना एक art है. यहाँ हमारे system में जो चल रहा है system, इसमें तो marks लेना एक art ही है thoroughly. बिल्कुल आपके पास art है. ये जरूरी नहीं है कि हर बच्चा बहुत अच्छे marks लेते तो उसको thorough knowledge भी हो. तो उसके लिए आप जो है वो कुछ chapters को drop कर सकते हैं. और इसी तरह से आपके पास जैसे chapter subsection 2 जो होगा मैं सेकेंड ईयर में, और फर्स्ट ईयर में आपके पास सीक्वेंस है और आपके पास मैथमेटिकल इंडक्शन है इनसे, तो आप इसमें सीक्वेंस के चैप्टर लोगों को मुश्किल लगता है फर्स्ट ईयर में. सेकेंड ईयर में आप लोगों को चैप्टर एट मुश्किल लगता है कॉनिक सेक्शन, तो आप चैप्टर एट को ड्रॉप कर सकते हैं. और इस बात के बहुत ज़्यादा ऑप्शन हैं आपके पास, क्योंकि चैप्टर सेवन से भी दो क्वेश्चन होंगे, चैप्टर एट से भी दो क्वेश्चन होंगे. सो यू कैन ड्रॉप चैप्टर नंबर एट एंड यू कैन अटेम्प्ट जस्ट क्वेश्चन फ्रॉम चैप्टर नंबर सेवन इन सेकेंड ईयर. सिमिलरली इन फर्स्ट ईयर आप सीक्वेंस को छोड़ दें, आप चैप्टर एट कर लें, चैप्टर फाइव कर लें, तो ये भी हो सकता है. लेकिन ये सारी चीज़ें एडवाइज ऐसा कह तो रहा हूँ, लेकिन मैं बेहतर तो ये होता है कि स्टूडेंट शुड गो थॉरली. बट आई थिंक ये उन स्टूडेंट्स को हेल्प करेगा जो अभी शायद पढ़ना स्टार्ट हुए और दो ऐसे स्टूडेंट्स हैं. सेलेक्टिव अप्रोच, दोस आर वेरी सेलेक्टिव, फॉर दोस हु आर गोइंग टू बी वेरी सेलेक्टिव. ये सेलेक्टिव स्टूडेंट्स की बात है, जो सेलेक्टिव अप्रोच रखते हैं उनके लिए मैं कह रहा हूँ. लेकिन बेहतर, सबसे बेहतर एडवाइस तो ये है कि आप थॉरो पढ़ें. लेकिन जो लोग थॉरो नहीं पढ़ सकते और दे कैन नॉट मैनेज टू स्टडी थॉरोली, सो एटलीस्ट दीज आर द टिप्स ट्रिप्स कि आप जो आप उस चैप्टर को छोड़ दीजिए. इसी तरह से सेकेंड ईयर के मैथमेटिक्स में जो सब सेक्शन थ्री है उसमें आपके पास चैप्टर वन भी है, चैप्टर फोर भी है, और चैप्टर फोर में आपके पास जी वाई बाई डी एक्स भी मालूम करना है, डेरिवेटिव बाय द फर्स्ट प्रिंसिपल भी मालूम करना है. तो मेरा तो ख्याल है कि आप 1.6, 1.7, दैट इज लिमिट ऑफ द फंक्शन आप कर लें और आप फर्स्ट प्रिंसिपल कर लें, तो आपको डी वाई बाई डी एक्स करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ये थोड़ा सा ट्रिकी है. इसमें यू नीड परसिस्टेंट एफर्ट एंड हार्ड वर्क टू गेट कमांड ऑन दीज टॉपिक्स. और जो अच्छे बच्चे हैं वो तो दे शुड गो थॉरली, फॉर देम इट्स नॉट द एडवाइस, दे शुड गो थॉरली बिकॉज यू डोंट हैव टू डू ओनली इंटरमीडिएट, यू हैव टू फेस द एप्टीट्यूड टेस्ट एज वेल, सो यू शुड गो थॉरली. ये आपके पास थी, ये कुछ टिप्स मैंने दे दी है. अब आप फॉर दिस सर रिहान डेनियल्स में पूछूंगी, सर प्रीलिम के पेपर्स चेक करने के, लाइक बीइंग केमिस्ट्री टीचर, जो चीज मैंने नोटिस की वो थी टाइम मैनेजमेंट का इशू सबसे ज्यादा. सो व्हाट डू यू थिंक के पेपर आता है स्टूडेंट को और वो उस गिवन टाइम में क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाता, तो आप इस पे कुछ थोड़ा सा एडवाइस दें कि कौन से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना चाहिए स्टूडेंट को. और एमसीक्यूज जो 30 मिनट्स में, लाइक दे हैव टू अटेम्प्ट 43 एमसीक्यूज इन 30 मिनट्स, तो वो कैसे अटेम्प्ट करें, क्योंकि कुछ एमसीक्यूज तो न्यूमेरिकल बेस्ड हैं. ओके ओके, एट द मोमेंट बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ जब हम लोग इंटरेक्ट होते हैं तो दे आर कंटिन्यूअसली कंप्लेनिंग वन थिंग, लाइक एवरी टीचर, एवरी इंस्टीट्यूट, एवरी एकेडमी इज बम्बार्डिंग स्टूडेंट्स नाउ डेज विद लॉड्स ऑफ एमसीक्यूज, राइट? लाइक फॉर एवरी सब्जेक्ट स्टूडेंट्स आर गेटिंग एम सी क्यूज फ्राम डिफरेंट सोर्सेज. लाइक किसी ने इनको एक एम सी क्यू का सेट दे दिया पूरी किताब का, जिसमें 450 एम सी क्यूज हैं. किसी दूसरी जगह से उनको केमिस्ट्री के एम सी क्यूज मिल गए जो ऑलमोस्ट 350 प्लस हैं. सो इफ यू एड देम टुगेदर तो इट विल बिकम अराउंड 700 to 800, राइट? सो इफ स्टूडेंट इज प्रिपेयरिंग फॉर थ्री डिफरेंट सब्जेक्ट्स लाइक फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और बायो, ठीक है, सो व्हाट यू थिंक ये पॉसिबल होगा एक स्टूडेंट के लिए लॉजिकली के उन तमाम एमसीक्यूज को जो तकरीबन 2,500 एमसीक्यूज हो जाएंगे उनको ग्रास्प कर पाए एक महीने के अंदर? सो दो स्टूडेंट्स हुआ थिंकिंग के जस्ट हम मटेरियल इकट्ठा कर लें और हम पास हो जाएंगे, दैट वोंट बी पॉसिबल एट ऑल. पहली चीज अपने दिमाग से ये निकाल दें कैसा हो पाएगा. वी आर स्टिल वन मंथ. अब आप लोगों को घबराना नहीं है, इमरान खान का जुमला बड़ा मशहूर, घबराना वाकई नहीं है आप लोगों को. फर्स्ट ऑफ ऑल ऑर्गेनाइज योर स्टफ, फर्स्ट ऑफ ऑल ऑर्गेनाइज योर स्टफ. आप लोगों को जो सब्जेक्ट्स में ज़्यादा प्रॉब्लम है उनको प्रायोरिटाइज करें और उन सब्जेक्ट्स को दिन में ज़्यादा टाइम दें, ठीक है? अब जहाँ तक रही बात एम सी क्यूज़ की,
आप एमसीक्यूज की तैयारी कहाँ से करें, एमसीक्यूज के ऑलरेडी आंसर्स दिए होते हैं उसमें स्टूडेंट्स की लर्निंग आउटकम क्या होगा, जीरो। ठीक है, एक एमसीक्यू स्टूडेंट ने पढ़ा उसका आंसर, जब तक उसको कॉन्सेप्ट उसकी बैकग्राउंड नॉलेज नहीं है, देन व्हाट इज द आउटकम, जीरो। मैं स्टूडेंट्स को अपने स्टूडेंट्स के लिए सजेस्ट करता हूँ कि आप बुक की थरो रीडिंग करें, और फॉर एग्जाम्पल लाइक लेट्स से कि रिड्यूस सिलेबस में अगर टॉपिक दिया हुआ है एम्पेरिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला का, एम्पेरिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला के कुछ न्यूमेरिकल्स को ज़रा प्रैक्टिस करें आप, ठीक है, उस कॉन्सेप्ट को समझें, उसके मेन आइडिया को समझें, उसका बैकग्राउंड क्या है उसको समझें, फिर उससे सिमिलर एमसीक्यूज जो आप लोगों को, आप लोगों के पास डिफरेंट स्टफ है उसमें अगर एमसीक्यूज हैं तो उनको ट्राई करें। अगर आप चीज़ों को स्टूडेंट प्रायोरिटाइज करता है और चीज़ों को लेकर चलता है, डेफिनेटली तौर पर वो एक अच्छा स्कोर कर सकता है। एक और चीज़ मैं यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा अपने स्टूडेंट्स के साथ, अगर किसी ने एनालिसिस की हो मॉडल पेपर के एमसीक्यूज की, तो उसी मैंने एनालिसिस की तो मैंने ये कंक्लूड किया कि 50% ऑफ द एमसीक्यूज विच आर इन द मॉडल पेपर आर ऑफ सी कैटेगरी। पहले मैं ये बता दूँ एमसीक्यूज जो हैं वो बेसिकली तीन कैटेगरीज के हैं, ए कैटेगरी, बी कैटेगरी। द एमसीक्यूज ऑफ ए कैटेगरी आर डिफिकल्ट एमसीक्यूज, राइट, एंड ओनली लेट्स से 30 to 40% स्टूडेंट्स कैन आंसर देम करेक्टली, राइट। एंड कैटेगरी बी इज अ मॉडरेट काइंड ऑफ एमसीक्यूज एंड स्टूडेंट्स अराउंड लेट्स से 50 to 70% कैन आंसर करेक्टली। एंड कैटेगरी सी कंटेन those MCQs which students can answer very easily and around 80 to 90% students can answer them correctly. और हमारे पास जितने भी मॉडल पेपर्स मैंने केमिस्ट्री के हमने जो दोनों देखे हैं उनमें सी कैटेगरी के जो एम सी क्यूज हैं दे आर अराउंड 50%। एंड इफ यू टॉक अबाउट 50% 43 का क्या बनता है, तो वो तकरीबन 22 से 23 एम सी क्यूज बनते हैं। अगर स्टूडेंट इस एक महीने को यूटिलाइज कर लेता है बहुत अच्छे से, लाइक अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करें, अपने सब्जेक्ट्स को प्रायोरिटाइज करें और कंसिस्टेंट होकर अगर वो तैयारी करने बैठता है, तो आई थिंक वो इतनी नॉलेज तो गेन कर लेगा कि सी लेवल के जो एमसीक्यूज हैं उनको बड़ा इजीली वो मैनेज कर सकता है। और सी लेवल के अगर उसने मैनेज कर लिए, सारे सही कर लिए उसने, तो अराउंड 22-23 मार्क्स उसने बहुत आराम से गेन कर लिए, ठीक है। और एमसीक्यूज को सही अगर अटेम्प्ट करना है, तो वंस अगेन कि मैं ये कहूँगा कि आप बुक की थरो रीडिंग करना स्टार्ट करें, स्पेशली सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स। फर्स्ट ईयर में हमारे पास न्यूमेरिकल्स हैं, उसमें आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को न्यूमेरिकल बेस्ड टॉपिक्स की जो है प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, वो डेफिनेटली तौर पर अगर कर लेंगे तो आगे बढ़ जाएंगे। अब आते हैं फर्दर आगे सर। हाँ जी, सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स रिएक्शंस को लेके बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, तो उसके लिए भी थोड़ा सा मैं कहूंगी ब्रीफली बताएं कि रिएक्शन की प्रिपरेशन कहाँ से की जाए। अच्छा, रिएक्शंस की प्रिपरेशन कहाँ से की जाए, देखें हमारे पास कुछ टॉपिक्स हैं, लाइक इफ यू टॉक अबाउट मेटलर्जी, सेकेंड ईयर केमिस्ट्री के अंदर दो टॉपिक इनऑर्गेनिक में बड़े एक सॉलिड किस्म के और मॉडल पेपर में, और जो कॉम्प्रिहेंसिव पेपर डिफरेंट इंस्टीट्यूट इवन हमारे कॉलेज ने भी जो बनाया उसके अंदर ये दोनों टॉपिक्स हम लोगों ने इंक्लूड किए थे, सोडियम की मेटलर्जी और एल्युमिनियम की मेटलर्जी। इन मेन टॉपिक्स के साथ कुछ इक्वेजन्स होती हैं जो कि केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, तो केमिकल प्रॉपर्टीज जो अगर आप इन टॉपिक्स की कर लेते हैं तो रिएक्शन बेसिकली वहीं से जनरेट किए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम क्लोरीन गैस की बात करें बाय नेल्सन्स प्रोसेस एंड इफ यू टॉक अबाउट नाइट्रिक एसिड बाय ऑस्वाल्ड्स मेथड, इन टॉपिक्स के साथ इक्वेशंस भी दी हुई हैं कि व्हाट हैपन व्हेन नाइट्रिक एसिड रिएक्ट विद मेटल, व्हाट हैपन व्हेन क्लोरीन गैस रिएक्ट विद सल्फर डाइऑक्साइड एंड सो ऑन। सो दीज काइंड ऑफ इक्वेशंस आर वेरी हेल्पफुल, ठीक है, और इक्वेशन का जो पार्ट है वो नॉर्मली यहीं से जनरेट होता है। और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट के लिए तो मैं एक खास बात कहूँगा कि आप तीन क्वेश्चंस या चार क्वेश्चन आप लोग के बहुत सॉलिड किस्म के अगर हो जाता आप कर सकते हो, अगर आप नॉमनक्लेचर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का मैनेज कर लें इनऑर्गेनिक में, और ऑर्गेनिक में ऑर्गेनिक कंपाउंड का नॉमनक्लेचर कर लें, यहाँ से आपके दो क्वेश्चंस जो हैं बहुत सेफली मैनेज हो जाएंगे।
देन चैप्टर नंबर 1 से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के जरिए प्रिडिक्शन ऑफ ग्रुप ब्लॉक एंड पीरियड ऑफ एलिमेंट दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, वहां से भी एक क्वेश्चन आप लोगों का निकल सकता है. फिर उसके बाद मेटलर्जीज, दो मेटलर्जीज रिड्यूस सिलेबस में हमारे हैं एंड उसमें से एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली तौर पर एग्जाम में होगा. उसके बाद दो इंडस्ट्रीज हैं क्लोरीन गैस एंड नाइट्रिक एसिड, वहाँ से भी एक क्वेश्चन लाजमी तौर पर होगा. तो ये स्टूडेंट्स को चीज़ें मैनेज करनी है. सेकेंडली यहाँ पर स्टूडेंट का जो स्लीप पैटर्न है वो बड़ा डिस्टर्ब हो जाता है. आजकल मेरे ख्याल में बहुत सारे पेरेंट्स ने भी स्टूडेंट्स को थोड़ा सा प्रेशराइज घर से भी वो हो रहे हैं और वो बताते हैं कि सर हम दिन रात भर पढ़ते रहते हैं. तो साइंटिफिक रिसर्च भी कहती है कि माइंड को अगर कुछ चीज़ों को ग्रास्प करना है तो उसको थोड़ा सा उसको सुलाएं, अपने आप को सुलाएं, थोड़ा नींद अपनी पूरी करवाएं और तकरीबन स्टूडेंट 6-7 घंटे एटलीस्ट रात को अपनी नींद पूरी करें और दिन में अगर वो पढ़ते हुए थक जाते हो तो एटलीस्ट 1 घंटे की नींद कर लें. तो पैटर्न यही रखें, स्टडी स्लीप स्टडी. अगर इस पैटर्न को फॉलो करते रहेंगे तो बहुत जल्दी और बहुत सारी चीज़ों को ग्रास्प कर पाएंगे और उनके दिमाग में वो रिटेन भी रहेंगे. सेकेंडली एक चीज़ मैंने ऑब्जर्व की है थ्रू पास्ट माय एक्सपीरियंस कि स्टूडेंट इन ड्यूरेशंस में जब एग्जाम्स बहुत ज़्यादा करीब होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे होते हैं. आई डोंट नो डिफरेंट सर्कमस्टांसेस होते हैं. तो इन चीज़ों को डी स्ट्रेस करने के लिए वो बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल अगर लड़के हैं तो लड़कों के लिए पॉसिबिलिटी ये है कि वो वॉक पे निकल जाएं, ठीक है. तो अपने आप को स्ट्रेस से थोड़ा सा कम से कम लें ताकि चीज़ें जो होना है वो तो होना ही, बट आप जो भी टाइम उनके पास अवेलेबल है उसको 200% इसको यूटिलाइज करें और आई थिंक प्लान भी करें. प्लान करें, प्लान करें, चीजों को ऑर्गेनाइज करें. 24 आवर स्टडी पॉसिबल है भी नहीं है और इसके साथ अपनी एपेटाइट्स का ख्याल रखें और टाइम पर चीजें लें. अदरवाइज वो वीक हो गए तो एट द एंड वो जो एक मेगा इवेंट में जिसमें वो इंटर होने जा रहे हैं 26 जुलाई से तो उसमें उनकी परफॉर्मेंस जीरो भी हो सकती है अगर उनकी बॉडी ने उनका साथ ना दिया. तो उसके लिए उनको अच्छा फूड भी लेना होगा. मिस सना बात देख रही है मुझे. सर आपकी बात से इस चीज को कनेक्ट करूंगी. हमारा ही अभी एक स्टूडेंट है प्रीलिम्स में, अनफॉर्चुनेटली हैज गॉट अ सीवियर चेस्ट पेन और माइल्ड उसको जो है वो सॉर्ट ऑफ हार्ट अटैक ड्यू टू स्ट्रेस. तो इसलिए इस चीज को मैंने हाईलाइट किया कि ये बिल्कुल पॉसिबिलिटी आजकल ऐसी ही है क्योंकि हम 1.5 साल से एक ऐसे एरा में हैं मौजूद पैंडेमिक में कि एवरीवन इज लाइक स्ट्रेस्ड आउट, लाइक पेरेंट्स वी टीचर्स और स्टूडेंट्स के ऊपर. तो अब चूंकि इतनी अनसर्टेनिटी रही है लास्ट ईयर से कि अब उनके पास मैं तो वैसे भी बच्चों के क्लास में ही कहती हूँ ना, दिस इज योर लास्ट चांस. ठीक है, आप या तो इसमें 6 पर लगाएंगे या डक पे आउट हो जाएंगे. ठीक है, तो यही वाली बात है कि अब जरूरत इस चीज की है कि वो 6 जो है वो किस तरह एज सून एज पॉसिबल उसको जो है वो फुल कैलकुलेशन के साथ जो है वो हिट किया जाए बॉल को ताकि 6 जो है वो लग जाए. मगर सेम गवर्नमेंट कह रही जो डक पर आउट हुआ तो उसको भी हम पास कर देंगे. लेकिन फिर भी भाई सर ये यहाँ पे क्लेरिफाई करने की जरूरत है स्टूडेंट्स को कि जो है डक पे भी आउट हुआ जो तो उसको भी इतना कुछ करना पड़ेगा कि एटलीस्ट 30, 30, 30, 28, 25 कुछ मार्क्स लेके आए तो 10 ग्रेस मार्क्स मिल जाए. अदरवाइज कोई खाली कॉपी छोड़ के आएगा वो तो पास नहीं होगा. मेरे अपने स्टूडेंट्स ने ये कहा था कि सर हम पास तो वैसे भी हो जाएंगे, बट मैंने कहा तो अगर आपने सिर्फ इंटर के बाद आके अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू नहीं करना तो फिर उसके लिए आप सही है, आप अभी से ना पढ़ें, आप पास तो हो ही जाएंगे. मगर किसी यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए मगर मिस वहाँ पर हमें एटलीस्ट बच्चों की कुछ परसेंटेज एप्टीट्यूड के लिए कुछ मार्क्स उनको करने होंगे, मतलब कॉन्सेप्चुअल नॉलेज बच्चे के पास होनी चाहिए. बिल्कुल बिल्कुल. चले जी, अब थोड़ा सा बायोलॉजी की टिप्स के ऊपर बात कर लेते हैं. एमसीक्यूज के लिए तो बस यही है कि जाहिर सी बात है जब तक चैप्टर में रिटन कंटेंट को बार बार रीड आउट नहीं किया जाएगा, उसको नॉलेज को एब्जॉर्ब नहीं करेंगे तो दे कुड नॉट बी एबल टू लाइक चूज द करेक्ट आंसर.
ठीक है, तो उसके लिए तो यही चीज है कि जितना आपके पास जब टाइम हो, जरूरी नहीं है, जाहिर लर्निंग इज एन अनदर प्रोसेस एंड जब हम कॉन्सेप्चुअल लर्निंग कर रहे होते हैं तो उसके लिए आपको जस्ट रीड आउट करनी होती है चीजें, तो जब आपके पास फ्री टाइम हो रात में सोने से पहले कोई भी एक चैप्टर पिक कीजिए, उसको अच्छे से रीड आउट कीजिए और अगले दिन उसकी प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस जो कि हमने एमसीक्यूज के फॉर्म में दी हुई है आप वो सॉल्व कीजिए, ठीक है, दिस विल हेल्प यू आउट. इसी के साथ साथ चाहे जरूरी नहीं है आप कॉलेज का मटेरियल टीचिंग मटेरियल यूज करें, आप कोई और सी भी अगर किसी और कॉलेज की या कोई भी अवेलेबल जो बुक्स वगैरह आप उनमें से सॉल्व करना चाहते हैं डू एंड गो सॉल्व देम, ठीक है, इंशाल्लाह ताला दिस विल डेफिनेटली हेल्प. इसके साथ साथ हम शॉर्ट क्वेश्चंस के लिए भी जाहिर सी बात है आपके हर टॉपिक के एंड में, स्पेसिफिकली मैं जूलॉजी और बॉटनी के रेफरेंस से बात कर रही हूँ कि जहाँ पे भी कोई ऐसा ट्रिकी रीजनिंग क्वेश्चन आ रहा है वो टॉपिक के एंड में उस पर उन्होंने एक पॉइंट ऑफ लाइक थिंकिंग जो है वो छोड़ा हुआ है, आप उस क्वेश्चन को हाईलाइट कीजिए, उस पैराग्राफ को हाईलाइट कीजिए और उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है आपकी बुक में लिखी हुई है आप उसको बार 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 रीड कीजिए, इंशाल्लाह ताला यू कैन डू इट. अच्छा, एक चीज मैं यहाँ पे क्लैरिफाई करना चाहूंगी, चाहे वो जूलॉजी के लिए हो, बॉटनी के लिए हो, केमिस्ट्री के लिए हो, फिजिक्स के लिए हो, हमारे पास भी बच्चे कॉलेज में एक बहुत बड़ी मिस्टेक ये करते हैं कि जब भी डिफरेंस का क्वेश्चन आता है कि लाइक फॉर एग्जांपल डिफरेंशिएट बिटवीन सिंपैथेटिक एंड पैरासिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, डिफरेंशिएट बिटवीन कॉर्टिकल नेफ्रॉन एंड जक्स्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन, कोई सा भी डिफरेंस हो सकता है, दे जस्ट डिफरेंशिएट तो नहीं करते, वो पैराग्राफ में लिख देते हैं हेडिंग बनाकर, ठीक है. अब जहां पे भी वर्ड डिफरेंशिएट आ जाता है this must thought in the mind, think in the mind that they have to draw a column and they have to discuss the differentiating point in front of the each other. Theek hai, aur agar 2 marks ka question hai to obviously they have to write down 4 differences because 0.5 jo hai wo 0.5 for one difference. Theek hai, to is tarah collectively hamare paas 2 marks jo hai wo ban jate hain. Isi tarike se long question ki agar hum baat karte hain to botany mein is dafa jo section C mein note given hota hai बच्चों को चाहिए कि वो जरूर पढ़ें, ठीक है. अभी जो हमारे पास मॉडल पेपर आया है उसमें तो बॉटनी के अंदर क्लियरली इंस्ट्रक्शन है कि नो डायग्राम इज नीडेड, बट इन द जूलॉजी पेपर इट इज क्लियरली रिटन दैट ड्रॉ डायग्राम वेयर इट इज नेसेसरी. अब नीचे ऊपर इतना बड़ा नोट जब उन्होंने लिख दिया, क्वेश्चन में अगर उन्होंने मेंशन नहीं किया है तो मगर द मार्क्स फॉर द डायग्राम इज ऑलरेडी एलोकेटेड. अब स्टूडेंट क्या कहते हैं, क्वेश्चन में तो पूछा नहीं है डायग्राम को, चलो भाई स्किप कर दो, ठीक है. अब क्या हुआ, जब मार्क्स आते हैं तो उनके जाहिर सी बात है जूलॉजी में क्योंकि मार्क्स का जो कंटेंट है लॉन्ग क्वेश्चन के लिए वो ज्यादा है, सेकंड ईयर की हर हर क्वेश्चन में हमारे पास एटलीस्ट 2 मार्क्स की डायग्राम्स, यानी कि रिटन कंटेंट इतना नहीं है जितना जो है वो डायग्राम्स के मार्क्स. तो अगर सेकेंड ईयर में बच्चा अगर लॉन्ग क्वेश्चन के साथ डायग्राम ड्रॉ नहीं करता तो फॉर एग्जाम्पल अगर 6 मार्क्स का क्वेश्चन है या 5 मार्क्स का क्वेश्चन है तो 3 मार्क्स का रिटन कंटेंट है एंड देन 2 मार्क्स फॉर द डायग्राम. तो ये एक सोचने की बात है बच्चों को कि बेटा जब भी आप क्वेश्चन को प्रिपेयर करें, चाहे वो किसी भी चैप्टर से हो, किसी भी एक्सरसाइज से हो, यू मस्ट हैव टू लाइक प्रैक्टिस द डायग्राम बिकॉज विदाउट द डायग्राम यू विल नॉट गेट योर फुल मार्क्स. अच्छा, वन थिंग मिस सना, यस, most of the students are from O levels background, तो उनके लिए long question या detailed question को attempt करना और ज़्यादा लिखना उसमें content वो थोड़ा difficult हो जाता है. It's not about ज़्यादा लिखना. हमेशा I like just talk to my students those who are from the O levels background. मैं कहती हूँ बेटा आप जितना भी content लिखें, जितनी information at least that is given in the book that should be in the written content. जो आपने लिखा है आप जरूरी नहीं है कि 4 पेज भर दें, लेकिन जो एटलीस्ट बुक की रिक्वायरमेंट है, जो आपका कंटेंट ऑफ इंफॉर्मेशन बुक के अंदर मौजूद है, एटलीस्ट उतना कंटेंट तो आप कवर करें. और थोड़ा सा हम प्रैक्टिस कराते हैं अपने ओ लेवल्स के बच्चों को, खासतौर पे कॉपी प्रेजेंटेशन को, बिकॉज दे आर नॉट यूज्ड टू ऑफ लाइक कॉपी प्रेजेंटेशन. उनकी कॉपी प्रेजेंटेशन नहीं होती, वो बस हर चीज को 4-5-6 लाइनों में जो है वो डिस्क्राइब करके उसको
इस चीज को याद करें, जो भी क्वेश्चन कर रहे हैं उसको लिखें इसी पैटर्न के साथ, इसी प्रेजेंटेशन जब भी वो कोई क्वेश्चन सॉल्व करें दे मस्ट हैव टू राइट डाउन, उसको उनको प्रैक्टिस करनी चाहिए। और इस तरह प्रैक्टिस करने से एक तो ये होता है कि आपको पता चल जाता है, यू इजिली गेट अवेयर ऑफ योर मिस्टेक्स, एंड देन ऑब्वियसली प्रैक्टिस से हमारा टाइम मैनेजमेंट जो है वो बड़ा रिफाइन होता है। ठीक है, एक क्वेश्चन है वो आपने फर्स्ट टाइम लिखा, आपने 10 मिनट्स लिए, जब आप दूसरी तीसरी दफा लिखते हैं तो आप 5-6 मिनट में उसको इजिली विद प्रेजेंटेशन जो है वो उसको राइट डाउन कर लेते हैं। तो दैट इज लाइक वेरी इंपॉर्टेंट, टाइम मैनेजमेंट को भी हमें माइंड में रखना है, क्योंकि वही वाली बात है कि 1.5 आवर्स का पेपर तो हो गया, लेकिन एसएच जो पेपर का कंटेंट है वो एसएच ड्यूस नहीं हुआ इन दी सेकेंड ईयर, बिकॉज सेकेंड ईयर का कोर्स भी इतना ज्यादा कंडेंस नहीं है। फर्स्ट ईयर में चूंकि क्लासेस बहुत देर से स्टार्ट हुई थी, तो इसलिए फर्स्ट ईयर का कोर्स जो है वो ऑलमोस्ट 40% रिड्यूस कर दिया गया। हमारे पास अगर हम सेकेंड ईयर की बात करें तो मोस्टली जो है वो हमारे पास कंटेंट जो है वो एज इट इज मौजूद है। अब थोड़े से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के ऊपर मुझे हाईलाइट करना है अपने स्टूडेंट्स को कि अगर हम जूलॉजी की बात करते हैं सेकेंड ईयर की, तो हमारे पास जो फर्स्ट 3 chapters हैं, चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2 एंड चैप्टर नंबर 3, होमियोस्टेसिस, सपोर्ट एंड मूवमेंट, एंड देन कोऑर्डिनेशन एंड कंट्रोल, दीज 3 chapters आर एक्चुअली द बैकबोन ऑफ द सेकेंड ईयर जूलॉजी। अब मैं अपने बच्चों को क्लियरली यही कहती हूँ कि बेटा आप अगर ये 3 chapters बिल्कुल जो भी कंडेंस्ड कोर्स में एटलीस्ट टॉपिक्स हैं उनको आप बिल्कुल थॉरो उनके ऊपर ग्रिप कर लेंगे, तो एटलीस्ट इतनी गारंटी है इंशाल्लाह ताला वो फेल नहीं हो सकते। आई गारंटी देम दैट दे कैन इजीली क्लियर देयर पेपर। ये इतने इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। उसके साथ साथ हम 2 chapters और हैं, हम उनको भी इसी तरह फर्स्ट ईयर में भी किंगडम प्लांटी है, किंगडम एनिमेलिया है, ठीक है, इसी के साथ साथ जो हमारे फिजियोलॉजी के चैप्टर्स हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम है, कार्डियोवेस्कुलर है, हार्ट है, रेस्पिरेशन है, ये हमारे की चैप्टर्स हैं जिनमें से मेजरली 60% पेपर जो है वो बनाया जाता है, यानी कि इन चैप्टर्स को एग्जामिनर प्रायोरिटाइज करता है। तो हमारे पास जब एक क्लियर हमें पता है कि जो प्रायोरिटी किन चैप्टर्स को दी जाएगी, तो हमें फोकस उनको पहले करना चाहिए और उनकी जो भी टॉपिक्स हैं उनके ऊपर हमें जो है वो लर्निंग के ऊपर ज्यादा फोकस करना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा अगर कोई क्वेश्चन है तो यू कैन आस्क। नहीं, आई थिंक सरवजात काफी देर से वेट कर रहे हैं, तो सरवजात को हम देते हैं अपना माइक। जी सरवजात। अच्छा, फिजिक्स में मैं बात करूंगा एमसीक्यूज के हवाले। सबसे पहले तो फिजिक्स में भी जो एमसीक्यूज का क्राइटेरिया है, तो जिनके पास जाकर स्टूडेंट्स हैं तो उनको तो थोरली जो है थ्योरी को सबसे पहले फोकस करना चाहिए, उसके बाद फिर उन्हें एमसीक्यूज पे आना चाहिए। क्योंकि हमारे स्टूडेंट्स में आमतौर पर जो मिस्टेक करते हैं कि वो चैप्टर याद किया नहीं और एमसीक्यूज पढ़ना स्टार्ट कर दिए, तो इस तरीके से तो एमसीक्यूज आप नहीं कर सकते, आपको आंसर नजर आ जाएंगे, आप एक तरह से पैरट लर्निंग कर रहे हैं, ये कहलाती है पैरट लर्निंग, रट्टा मार रहे हैं आप। तो फिजिक्स इज नॉट अ पैरट लर्निंग सब्जेक्ट, ये एक मैथमेटिकल सब्जेक्ट, जैसे एक मैथमेटिक्स में हम किसी चीज़ का रट्टा नहीं मार सकते, हाँ प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसका मेथड देख सकते हैं, इसी तरीके से फिजिक्स में भी बच्चों को यही बताया जाता है कि आप कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हों या कोई भी थ्योरी का पार्ट आप कर रहे हों, तो सबसे पहले आप उसको समझ के उसका कोर आइडिया फाइंड करें। वो कोर आइडिया यानी कि उसकी स्टोरी क्या है, कि इस मैकेनिज्म हो कैसे रहा है, मिसाल के तौर पर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है, वो हो कैसे रहा है कि एक फोटोन आया, मेटल सर्फेस से टकराया, वहाँ से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो गया, तो उसकी स्टोरी बहुत ही स्मॉल है। ये कॉन्सेप्ट अगर करके बच्चे अपने स्टूडेंट की तैयारी स्टार्ट करते हैं तो फिर उनको तैयारी करने में आसानी रहेगी। और इसी कॉन्सेप्ट के बाद अगर वो टॉपिक्स उनके रिड्यूस हो चुके हैं, अब हर चैप्टर में अगर हम सेकेंड ईयर में बात करूँ आपसे, तो 10 chapters हैं, 10 में से चैप्टर 1 पर 11 और 20 चैप्टर जो है बहुत ही स्मॉल है, एक टॉपिक है उसमें ऑलमोस्ट, और इसी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक्स का चैप्टर नंबर 16 है, वो भी बहुत ही स्मॉल है। तो इसके अगर हम इसको हटा रहे तो जो हमारे पास कोर चैप्टर्स बचते हैं जिनकी स्टूडेंट्स लर्निंग जो मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो कि वीक स्टूडेंट्स हैं, तो अगर वो उसकी तैयारी कर लें, 11 हो गया, 12 हो गया, 14 एंड 17, तो दीज चैप्टर्स आर द बैकबोन चैप्टर्स। इन चैप्टर्स की अगर वो थॉरली स्टडी कर लें, स्टडी के बाद फिर अगर वो एमसीक्यूज के ऊपर आते हैं तो उन्हें एमसीक्यूज करने में तो आसानी भी रहेगी और उसी की आसानी से वो उनके न्यूमेरिकल्स को भी सॉल्व कर सकते हैं। अगर वो डायरेक्ट उसको करना चाहें तो वो पॉसिबल नहीं है। सर वजाहत, न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस के लिए भी जरूर बताएगा, क्योंकि फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स में स्टूडेंट्स होते हैं थोड़ा उनको। मैं उसी पे आ रहा हूँ। हाँ, तो एमसीक्यूज के हवाले से मैं आपको यही कह रहा था कि पहले तो थ्योरी के कॉन्सेप्ट या कोर आइडियाज को सही से समझें,
उस कोर आइडिया को फिर वो ध्यान से दो तीन दफ़ा रिवाइज करें, फिर उसको याद करें। अगर वो उसको याद कर लेते हैं तो उसमें उनको रट्टा नहीं मारना पड़ेगा। यानी कि ये भी कहा जाता है कि साइंस सब्जेक्ट्स में ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं देखी जाती। ज़रूरी नहीं कि आप बुकिश लैंग्वेज लिखें या नोट्स की लैंग्वेज लिखें। मैं स्टूडेंट्स से ये कहता हूँ कि आप अपनी ओन वर्डिंग में लिखें। अगर एक पैराग्राफ में डेफिनेशन मैंने आपको थ्री लाइन से लिखवाई है, आप अपनी ओन लैंग्वेज में पूरी बात को वाजह करते हुए उसे एक्सप्लेन अगर करते हैं तो हो सकता है आपकी लैंग्वेज टू से फोर लाइन चली जाए, फाइव लाइन्स पर चली जाए। तो इसमें पैरट लर्निंग बिल्कुल ना करें, समझ के करें तो आपको फ़ायदा भी होगा और चीज़ें जल्दी क्लियर भी हो जाएंगी और आपकी तैयारी भी अच्छी हो जाएगी। तो एम सी क्यूज़ के हवाले से तो मैं यही कहूँगा कि अगर टाइम कम रह गया है तो इस नेक्स्ट शॉर्ट टाइम में सबसे पहले तो आप जो बी आई के पास 20 ईयर्स या 15 ईयर्स हैं उनको थॉरली देख लें। अब आपके पास जो रिड्यूस सिलेबस के एम सी क्यूज़ हैं वो भी अवेलेबल हैं, हम लोगों ने भी प्रोवाइड किए हैं कॉलेज में स्टूडेंट्स को और जगहों से भी मिल रहे हैं, तो उनको भी अगर वो स्टडी कर लेते हैं तो किसी हद तक उनके एम सी क्यूज़ की प्रॉब्लम कम हो जाएगी। एम सी क्यूज़ में हमारे पास जो है तकरीबन 42 एम सी क्यूज़ आएंगे एग्जाम में, फर्स्ट ईयर हो या सेकेंड ईयर, जिसमें से मैथमेटिकल एम सी क्यूज़ यानी कि जिनमें उनको न्यूमेरिकल सॉल्व करना होगा वो तकरीबन 10 to 15 होते हैं। सेकेंड ईयर में मैंने उसको देखा था मॉडल पेपर में तो तकरीबन 12 थे, लेकिन फर्स्ट ईयर में 15 के अराउंड 14 to 15 थे। तो तकरीबन अगर इसके हम परसेंटेज निकालें तो ये ऑलमोस्ट 25% तक जा रहा है, न्यूमेरिकल पोर्शन कम कर दिया उन्होंने एमसीक्यूज़ में, ये केमिस्ट्री में भी है और बाकी जो है वो कैसा आपके पास कॉन्सेप्चुअल है थ्योरेटिकल है तो वो इजीली हो जाता है। अगर स्टूडेंट को टॉपिक का कोर आइडिया भी पता हो तो वो इजीली उसको अचीव या उसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थी हमारी तकरीबन सेक्शन ए एमसीक्यूज़ की बात। ठीक है, इसमें अहम बात जो थी वो सर नियमत ने पहले ही बता दी थी कि एमसीक्यूज़ करते वक्त जो कोड लिखना होता है उसको कोड जरूर लिखा करें, अगर ना भी लिखे तो कोई हार्ड एंड फास्ट तो नहीं, कोई इशू नहीं, लेकिन इससे जो है एग्जामिनर इरिटेट होगा, उसे खुद चेक करना पड़ेगा कि कौन सा कोड है, कोड 1 है, कोड 2, कोड 5 है, कोड 7 है, तो उसकी इरिटेशन का नुकसान भी स्टूडेंट की असेसमेंट पे पड़ेगा, उसके मार्क्स डिटेक्ट हो सकते हैं। जहाँ उसे थोड़ा बहुत कहीं फेवर मिल सकता था वो नहीं मिल पाया। अभी अगर कोई स्टूडेंट प्रिपरेशन स्टार्ट करता है, फॉर एग्जांपल सेकंड ईयर का स्टूडेंट है और ये लाइक 30 डेज है इनके पास टोटल, तो व्हाट डू यू सजेस्ट कि कोई ऐसे चैप्टर्स हैं इम्पोर्टेंट कि जो वो सबसे पहले अगर कर ले तो उसका मेजर पोर्शन जो है वो कवर कर सकता है? देखिए, सेकंड ईयर फिजिक्स में जो कोर हमारे पास सब्जेक्ट है, जो कोर चैप्टर्स हैं वो चैप्टर नंबर 14 और 17 है। इनसे लॉन्ग क्वेश्चंस भी आते हैं, शॉर्ट भी आते हैं और इनसे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं। तो ये दो चैप्टर हो गए 14 और 17, इसके अलावा 11 और 12। तो अगर ये चार चैप्टर्स स्टूडेंट अच्छे तरीके से तैयार कर लें तो वो आई श्योर कि वो क्लियर भी हो सकता है। जैसे सना ने बताया कि यहाँ पे वो श्योर है कि उसको क्लियर मार्क्स उसको आसानी से मिल जाएंगे। और अगर थोड़ी सी प्लानिंग के साथ अगर वो तैयारी करें, इंपॉर्टेंट जो कि टीचर्स ने सबने प्रोवाइड किए हुए हैं, मॉडल पेपर भी आपके पास है, तो ये प्लानिंग से अगर स्टूडेंट तैयारी करता है तो वो कम वक्त में ज़्यादा मार्क्स भी अचीव कर सकता है। Now I'm coming towards the MCQ side. तो towards the numerical side, section B. तो section B में हमारे पास जो है तकरीबन 5-9 questions आते हैं board में reduced syllabus के according, और जिसमें से आपको तकरीबन 5 का answer करना होता है। तो 5 numericals हैं, इसमें से 3 theory हैं और एक आपके पास जो है यहाँ पर 1 reasoning question है। तो ज़्यादातर students जो है वो numerical side पे ही focus करते हैं कि numerical जो है वो जल्दी भी हो जाता है, उसमें marks full भी मिल जाते हैं। लेकिन न्यूमेरिकल पे आने के लिए सबसे पहले मैंने वही बात कही आपसे, सबसे पहले आपको चैप्टर की थ्योरी अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए, सारे फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। स्टूडेंट्स जो अक्सर मिस्टेक करते हैं, क्या करते हैं कि चैप्टर पता नहीं है, चैप्टर का थ्योरी याद की भी नहीं है, डायरेक्ट आ गए न्यूमेरिकल पे, डायरेक्ट आ गए एमसीक्यूज पे, तो ये एक रॉन्ग प्रोसीजर है। सबसे पहले आपने एक सीक्वेंस पे चलना है। अगर आपने चैप्टर 11 याद कर लिया तो चैप्टर 11 के बाद एमसीक्यूज पर कर लिए, ठीक है, आप उसके न्यूमेरिकल पे आना, तो सबसे पहले आपको उसके सारे फॉर्मूले विद ऑल वेरिएबल्स विद ऑल डिटेल्स याद होनी चाहिए। जब तक आपको पता ही नहीं होगा कि इस फॉर्मूले में जैसे सी इज इक्वल टू सी भी है कैपेसिटेंस का फॉर्मूला, तो यहाँ पे क्यू किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जब तक आपको फॉर्मूले की डिटेल्स ही नहीं पता होंगी तो न्यूमेरिकल आप नहीं कर सकते। तो पहले हमेशा फॉर्मूले पर आने से पहले उस फॉर्मूले की, उस चैप्टर की एक फॉर्मूला शीट बनाई जाती है जो कि अवेलेबल है नेट पे, उस फॉर्मूला शीट को अच्छे तरीके से आपने गो थ्रू करना है, उसके बाद फिर आपने आना है न्यूमेरिकल्स पे। और न्यूमेरिकल में भी सबसे पहले आपने इस क्राइटेरिया को देखना कि न्यूमेरिकल किस टॉपिक का है। ये टॉपिक वाली जो टेक्निक है ये सेकंड ईयर पे तो बहुत इजीली अप्लाई होती है,
कि अगर कार्नोट इंजन का न्यूमेरिकल आया तो न्यूमेरिकल में वाजह तौर पे हीट इंजन या कार्नोट इंजन का वर्ड लिखा हुआ होगा, अगर ट्रांसफार्मर का न्यूमेरिकल आया तो ट्रांसफार्मर का वर्ड आ रहा होगा, अगर आपके पास कैपेसिटर का न्यूमेरिकल आया तो कैपेसिटर का वर्ड आ रहा होगा, तो वहाँ पर तो ये क्राइटेरिया काफ़ी हद तक ईजिली अप्लाई हो जाता है। बट इन फर्स्ट ईयर में क्योंकि चैप्टर नंबर 1-7 ऑल इज मैकेनिक्स, तो मैकेनिक्स में न्यूटन के लॉ सब चीज़ें अप्लाई हो रही होती हैं, वहाँ पे स्टूडेंट्स को थोड़ा सा कंफ्यूजन होती है कि उसे सोचना पड़ता है कि चैप्टर 2 का फॉर्म चैप्टर 3 से न्यूमेरिकल आया है या 7 से आया है या 6 से आया है, तो वहाँ फिर भी किसी हद तक प्रॉब्लम आ जाती है। लेकिन फिर भी अगर स्टूडेंट्स सबसे पहले सारे फॉर्मूलों को अलाइन कर उनको याद करें, उनके यूनिट सिस्टम याद करें, उसके बाद अगर वो उसके सोल्यूशन पे आते हैं तो उनको प्रॉब्लम कम हो, और अगर वो सीक्वेंस को नहीं फॉलो करते हैं डायरेक्ट न्यूमेरिकल्स पे आते हैं तो फिर एक तरह से दो क्वेश्चन में सवाल होने बात है। ओके थैंक यू सर वजाहत। आई थिंक हमारे पास टाइम भी बहुत कम रह गया, ऑलमोस्ट बहुत सारी चीजें कवर करने की हमने कोशिश की और मुझे लगता है कि बहुत सारी चीजें रह भी जाती हैं, तो आप में से कोई चीज ऐसी जो रह गई हो जो कोई ऐड करना चाहे किसी भी सब्जेक्ट के हवाले से, सर नेमत, सर रेहान? आई थिंक काफी सारी बातें हम लोगों ने हाईलाइट तो कर दी हैं। अगर इफ स्टूडेंट वांट टू आस्क एनीथिंग वी आर अवेलेबल, वी कैन गिव देम आंसर इफ दे हैव एनी क्वेरी। अच्छा, वन ऑफ द स्टूडेंट इज आस्किंग अबाउट एमसीक्यूज, फिजिक्स एमसीक्यूज, कि अगर हम सिर्फ 10 इयर्स से एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर लें तो क्या ये काफी होगा? 10 इयर्स से एमसीक्यूज देखें, अभी जो मॉडल पेपर आया है फर्स्ट ईयर का उसमें तो काफी हद तक एमसीक्यूज जो थे वो आसान थे, लेकिन जो सेकेंड ईयर का मॉडल पेपर आया है उसके एमसीक्यूज तो उनका जो लेवल है, जैसा सर रेहान ने कहा कि लेवल ए के थे, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट थे, तो इसलिए कहा तो यही जा रहा है कि इस सिचुएशन पे जो एक बात सुनने में आ रही है कुछ बोर्ड के जो हेड एग्जामिनर्स हैं तो वो यही कह रहे हैं कि ज़्यादातर जो एमसीक्यूज दिए जाएंगे क्योंकि एमसीक्यूज का पोर्शन बढ़ा दिया गया है, और स्टूडेंट्स भले एक एवरेज हों या अच्छा, वो एमसीक्यूज में ज़रूर मिस्टेक करते हैं, तो पास पेपर के एमसीक्यूज से किसी हद तक उनको 50% तो फ़ायदा होगा, काफ़ी फ़ायदा होगा। अगर 20 इयर्स कर लेते हैं तो ज़्यादा फायदा है, 10 इयर्स करते हैं तो आई थिंक वो इतने इनफ नहीं होंगे, मिनिमम 20 इयर्स को करने चाहिए। ओके, आई वुड लाइक टू ऐड वन थिंग कि जैसे कि जो हमारा मॉडल पेपर है इन द बॉटनी एंड जूलॉजी, देयर आर फ्यू टॉपिक्स व्हिच आर लाइक नॉट इंक्लूडेड इन द कंडेंस्ड कोर्स, बट द एमसीक्यूज एंड फ्यू शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आर लाइक गिवन फ्रॉम दोस टॉपिक्स। Because of the importance of those topics, these questions are included in the model paper. तो अब ये तो बहुत ही कोई confusing बात हो गई ना students के लिए कि भाई एक topic है जो condensed course में है ही नहीं लेकिन model paper में उसमें से question मौजूद है paper के अंदर, तो इसको cope up करने के लिए एक यही चीज़ है कि आप at least उन topics को जो कि क्योंकि हमने तो ज्यादातर कोशिश की है कि कंडेंस कोर्स को ज्यादा फोकस किया है, लेकिन दोस टॉपिक्स दैट आर नॉट इंक्लूडेड हमने उनको भी थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल नॉलेज तो दिया ही है, तो स्टूडेंट्स को भी चाहिए कि एटलीस्ट उन टॉपिक्स को थोरो रीड जरूर करें अ डे बिफोर एग्जाम, कि खुदा ना खास्ता अगर कोई एमसीक्यू आ जाता है या कोई ऐसा शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है कि उनके पास कोई और चॉइस नहीं है और उस टॉपिक के थ्रू वो अपने मार्क्स को जो है वो सेव कर सकते हैं, तो फॉर द सेफ साइड दे हैव टू लाइक लर्न दोस टॉपिक्स एटलीस्ट दोस वन दैट आर ऑलरेडी गिवन इन द मॉडल पेपर। ठीक है, तो उन टॉपिक्स को जरूर ये ना कंसिडर करें कि भाई ये तो कंडेंस कोर्स में थे ही नहीं, ये तो मॉडल पेपर में दिए हैं, उनसे गलती हो गई होगी, अपने पास से अजम्पशन ना करें क्योंकि वो टॉपिक्स बहुत इम्पोर्टेंट है, इसलिए डिलीट तो कर दिए गए लेकिन फिर कुछ दिल में ख्याल आया कि भाई ये गलत डिलीट करके चलो मॉडल पेपर में क्वेश्चन डाल दो। ठीक है, तो ये उन टॉपिक्स की इम्पोर्टेंस को जो है वो जाहिर सी बातें बढ़ाते हैं, तो आप जरूर करें उन टॉपिक्स को, अगर वो नहीं भी है उस टॉपिक को रीड कर लें, रीड आउट करके जरूर जाएं कि अगर एमसीक्यू आ जाए तो एटलीस्ट एमसीक्यू तो करेक्ट जो है वो अटेम्प्ट कर लेना, तो बस एक यही बात थी जो मैं अच्छा ये मैथमेटिक्स में तो ऐसा बहुत ज़्यादा ही हुआ है, कई एमसीक्यूज ऐसे हैं जो कि जो चैप्टर बताया गया उससे डेविएट कर गए हो, तो स्टूडेंट्स को जैसा कि मैंने इनिशियली बताया था कि जैसे सेकेंड ईयर में एक चैप्टर है चैप्टर 8 कॉनिक सेक्शन, सो ओनली एक्सरसाइज 8.4 इज इंक्लूडेड इन द कंडेंस सिलेबस,
बट एमसीक्यूज क्वेश्चंस आर फ्रॉम अदर एक्सरसाइजेस एज वेल, लेकिन वो चैप्टर एक्सरसाइज 8.4 ऐसा है कि वो जब तक आप 8.1, 2, 3 नहीं पढ़ेंगे तो वो कर ही नहीं सकते. तो ये इन्होंने तो मेंशन कर दिया कंडेंस सिलेबस में, तो मेंशन कर दिया 8.4, लेकिन जो बच्चा वो कर ही नहीं सकता. अच्छा, दूसरी चीज़ मुझे एमसीक्यूज के बारे में ये बोला था कि हम लोग यानी आप 10,000 एमसीक्यूज दे दें, लेकिन अगर बच्चे के पास एमसीक्यूज का बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं है तो वो आप जितने भी एमसीक्यूज बना कर दें कोई फायदा नहीं है. कोई फायदा, फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर आपको कहा जाता है कि फाइंड द स्लोप ऑफ एनीथिंग ऑफ एनी लाइन, एंड इफ स्टूडेंट डजंट नो द व्हाट इज इंक्लिनेशन देन हाउ द स्टूडेंट कैन डू स्लोप, तो उनको ज्यादा ये समझने की जरूरत है. मैथमेटिक्स में तो मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा, जहां पर भी न्यूमेरिकल्स इन्वॉल्व है वहां पर तो आपको बहुत ज्यादा इसकी डेफिनेशन बेस्ड मैथमेटिक्स में तो बिल्कुल होते ही नहीं है. यानी 2-4 क्वेश्चन तो ऐसे बन सकते हैं, वो भी जबरदस्ती बनना जा रहा था जैसे आप उसको वर्कआउट करना पड़ेगा आपको ये चीजें. और दूसरी चीज में मैथमेटिक्स के हवाले से और आखिर में बोलना ही चाह रहा हूँ कि जो आपके पास लेंथी क्वेश्चन होते हैं या शॉर्ट क्वेश्चन जो होते हैं उसमें आपके पास देयर आर वेरियस मेथड्स ऑफ अटेम्प्टिंग द क्वेश्चन. मैथमेटिक्स में तो ऐसा होता है, but what I would advise students that they should adopt the general method which every examiner understands. हमारे examiner बहुत सारे ऐसे होते हैं कि उनको नहीं पता, अगर student ने किसी और method से कर दिया उनको concept ही नहीं है, that they just slash out. General method उनको कैसे पता चलेगा, like क्या book example general method? नहीं general book में नहीं है, मतलब general concept से अब मैं इतनी okay. running short of time so I can't explain. लेकिन general method जो बहुत majority of teachers जिसको adopt करते हैं बहुत सारे, लेकिन mathematics में ऐसा कुछ नहीं, there is nothing rigid. उसमें आपके पास एक चीज को कई तरीके से बताया जा सकता है. और हमारे यहाँ एग्जाम इसमें बहुत डिफरेंट ऐसे ही बिल्कुल न्यूमेरिकल सॉल्व करने की भी केमिस्ट्री में भी डिफरेंट मेथड्स होते हैं, तो हम स्टूडेंट को वही न्यूमेरिकल ज्यादातर फॉर्मूले पे आप लोग पुट कर देते हैं ना, न्यूमेरिकल आप क्या ज्यादातर ऐसा नहीं, कुछ मेथड्स तो मैं तो एडवाइस यही करूंगा बच्चों को कि वो जनरल मेथड से मुराद ये है कि वो जो जनरली जो टीचर्स अडॉप्ट करते हैं, मेजॉरिटी ऑफ द टीचर्स जो कराया जाते हैं कोई नई टेक्निक करते हैं, बच्चे पास बड़े जो होशियार होते हैं वो करते हैं और बहुत अच्छी बात है वो कि उनके पास बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट होता है, लेकिन और डायरेक्ट भी करने की कोशिश करते हैं कुछ स्टूडेंट्स ऐसे, लाइक ओ लेवल्स के जो स्टेप्स, नहीं नहीं मैं कह रही हूं कुछ ओ लेवल्स के स्टूडेंट कुछ स्टेप्स को स्किप कर देते हैं और वो आंसर 2-3 स्टेप में लेते हैं, दे मेक मिस्टेक्स, दे कमिट मिस्टेक्स, ये भी होता है. इस ओ लेवल के स्टूडेंट तो खासतौर से ये होता है कि दे जंप द स्टेप्स और उसको कर जाते हैं और उसमें गलतियां भी हो जाती हैं, उसमें उनके मार्क्स भी डिडक्ट हो जाते हैं और वो, और हालांकि उनके पास कॉन्सेप्ट ज्यादा बेहतर होता है लेकिन वो इस चक्कर में वो गलतियां कर जाते हैं. और दूसरी चीज लास्ट में एक मैथमेटिक्स में बताना ही चाहूंगा कि आपके पास ग्राफिक डायग्राम जरूर बनाया करें, दो यू डोंट हैव एनी मार्क्स फॉर द डायग्राम, लेकिन उसका जो डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन जो होता है एक्चुअली इट गिव्स इंप्रेशन अपॉन द एग्जामिनर्स, उससे एग्जामिनर बड़ा एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है एग्जाम में कि स्टूडेंट्स के पास कॉन्सेप्ट्स हैं, ना कि उसने जस्ट दे हैव ट्राइड टू मेमोराइज द स्टेप्स. तो डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन जरूर दिया करें और इफ इट इज ग्राफिकल तो और भी ज्यादा अच्छी बात. जी आई थिंक पेपर प्रिपरेशन ऑफ क्वेश्चंस को भी मेरा ख्याल है एक ये बात क्लेरिफाई करने की जरूरत है स्टूडेंट्स को कि जो सेक्शन वाइज सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस है उसको जरूर मेंटेन करने की कोशिश करें. ये नहीं कि अभी क्वेश्चन सेक्शन बी में मौजूद है और फिर दिल चाह के नहीं अभी यहाँ से दो कर लें फिर उसके बाद सेक्शन सी शुरू कर दिया फिर वापस चेकिंग का कि इससे बहुत सारे हमारे अच्छे स्टूडेंट्स हैं जिनको हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि लाइक दे विल पास विद द फ्लाइंग कलर्स और वो जो है वो फ्लैंक हो जाते हैं. उसकी वजह ये है कि वो ऐसी छोटी छोटी बेसिक मिस्टेक्स करते हैं और उनको इसकी नॉलेज नहीं होती बैकग्राउंड नॉलेज के जो है वो ये बेसिकली एग्जामिनर को इरिटेट कर देता है. और आपको पता है आजकल तो सबको ही डिप्रेशन और एनजाइटी इतना है कि वो किसी की भी गलती को हर सेक्शन के क्वेश्चन हर सेक्शन के जितने भी क्वेश्चन है वो एक साथ ही करें एक ही साथ अटेम्प्ट करें और उसके बाद फिर जो सेकेंड सेक्शन है जो भी उसको अटेम्प्ट करें. सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस को और सेक्शंस को मेंटेन करें प्लीज. और ऑर्डर ऑफ सेक्शन और ऑर्डर ऑफ द क्वेश्चन बोथ शुड बी मेंटेन. ऑर्डर ऑफ द क्वेश्चन भी ऑर्डर ऑफ द सेक्शंस भी सेक्शंस को मेंटेन करना चाहिए, उससे भी नुकसान आ सकते हैं काफी. ओके थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू. आई थिंक पेपर प्रिपरेशन इज अ होल साइंस. आई बिलीव पेपर प्रिपरेशन के थ्रू स्टूडेंट जो कुछ अभी सीखता है टाइम मैनेजमेंट फोकस रिसोर्स मैनेजमेंट क्राइसिस मैनेजमेंट
ये सब चीजें उसकी कहीं ना कहीं आगे जाके काम जरूर आती हैं इन लाइफ, रियल लाइफ, प्रैक्टिकल लाइफ में. सो थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग एंड मेकिंग दिस सेशन पॉसिबल. संडे को आप सब अवेलेबल है, इसके लिए सबसे ज्यादा थैंक्स आप सबका. ओके, गुड लक स्टूडेंट्स, आई होप दिस सेशन विल बेनिफिट यू ऑल. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज. टेक केयर. अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज.